सुबह की ठंडी हवा चल रही थी। खेतों में हल्की धूप फैली हुई थी। किसान अपने लाल ट्रैक्टर पर मुस्कुराते हुए जा रहा था, मानो उसकी मेहनत अब रंग लाने वाली हो। आसमान में उड़ते पक्षी जैसे उसके सपनों के साथी बन गए हों। थोड़ी दूर वहीं बूढ़ा किसान टोकरी में रंग बिरंगी बोतलें लिए आता है, चेहरा खुशियों से चमक रहा है। ट्रैक्टर के पास खड़ा बुजुर्ग किसान कबूतरों को देख मुस्कुराता है, जैसे पुरानी यादें लौट आई हों। एक मजबूत किसान जूस के गिलास उठाकर सबके साथ मेहनत की मिठास बांटता है। और आखिर में वही किसान कहता है, मेरी मेहनत ही मेरी पहचान है।